अक्टूबर 2022 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 4 इंडियन कफ सिरप्स को इस्तेमाल करने से वार्न किया था, जब गैम्बिया में करीब 60 बच्चों की मौत हुई थी। इसके लिए जिम्मेदार ठहराया गया था एक फार्मास्यूटिकल कंपनी को, जिनकी मेडिसिन में डाइएथाइलिन ग्लाइकोल की भारी मात्रा पाई गई थी। साल 2019 की बात है, जब जम्मू में कुछ बच्चों को खांसी जुकाम की दवाई देकर वोमिटिंग, हाई फीवर और किडनी प्रॉब्लम्स होने लगी। जब तक पता चला इसके पीछे डाइएथाइलिन और इथाइलिन ग्लाइकोल है, तब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी थी। आखिर ये डाइएथाइलिन ग्लाइकोल है क्या? दरअसल यह एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जिसका प्रयोग पेंट्स और ब्रेक फ्लूइड्स बनाने में किया जाता है।